लेना है मेरे को भाई। अरे भाई हम हमें क्या रखना है घर में। आप सभी का धन्यवाद। May I now please request the Chief Executive Officer of Indigo, Mr. Peter Elbers, to say a few words. Honorable Chief Minister Uttar Pradesh Yogi Adityanath Ji, Honorable Union Minister for Civil Aviation and Steel Sri Shinya Ji, Honorable Union Minister of State for Civil Aviation General VK Singh Ji, Honorable Member of Parliament Sri Mati Singhitya Jadav Ji, Honorable Minister for Tourism and Culture Uttar Pradesh Sri Yavir Singh Ji, and Honorable Minister for Ayush Uttar Pradesh Dr. Dayash Shankar Mishra Ji, Secretary of Civil Aviation, Sri Rajiv Bansal, Joint Secretary, Ministry of Civil Aviation, Sri Asangaba Chubao, and our respected dignitaries on the dais, Sri Durga Shankar Mishra, Chief Secretary Uttar Pradesh, and Sri Sanjay Prasad, Principal Secretary Uttar Pradesh. Special Director Indigo, Sri R.K. Singh, and Senior Vice President Indigo, Sri Sanjeev Ramdas, and all others who joined us from Lucknow and Varanasi. Ladies and gentlemen, in this journey of connecting India by air, we're so happy and proud today to announce the introduction of our newest flight, connection between Lucknow and Varanasi, to our network. This new route will enhance domestic connectivity and bolster mobility in Uttar Pradesh and will lead to an increased demand for air travel in the state by business, leisure and spiritual travelers. At Indigo, it has always been our endeavour to provide hassle-free experience, on-time service and affordable fares through an unparalleled network to our valued customers. And with that commitment, we look forward to connecting many more destinations in this state by air. A week before, we celebrated our 17th Janamindin, and since we had two international new station lounges, both Jakarta in Indonesia and Nairobi in Kenya, both connected to Mumbai. And this is just a testament to the pace of which we are growing, not only international, but very much so also domestic. And with this launch today of this new sector, we're so proud that the number of departures and arrivals from Lucknow today stands at a total of 84 per day, connecting to 27 cities: Delhi, Mumbai, Bangalore, Kolkata, Hyderabad, Ahmedabad, Pune, Chennai, Dehradun, Goa, and many others. And this new route, which we're launching today, will be operated on 3 flights a week. And we're looking very much forward to the tourists across India to make this new flight into a big success, so that we can further encourage connecting more and more points within the state of Uttar Pradesh itself. As we celebrate India at 75, we're even more ready to serve the people of our country by promoting economic growth and social cohesion in India, promoting air connectivity by providing affordable fares so that our customers can experience greater choices for air travel, disciplined timings, and a safe and hassle-free service. Once again, thank you so much for joining us today here on this very momentous occasion. And remember, picture Abibaka He Meredoshi. Jai Hind. Thank you so much, sir. I would now request Mr. Peter Elbers to hand over the boarding pass to the Honorable Chief Minister of Uttar Pradesh, Sri Yogi Adityanath Ji. आगे मत आना। सर बैठे रहेगा। सर, जीतें। जीतें। आगे लेंगे। जी, तो आगे आओ तो पीछे आओ यार। ठीक है। Thank you, sir. अब मैं श्री संजीव रामदास जी से निवेदन करना चाहूंगी
कि वे माननीय नागर विमानन राज्य श्री जनरल वी के सिंची रिटायर को बोर्डिंग पास दें। थैंक यू सर। अब मैं श्री योगी आदित्यनाथ जी से निवेदन करना चाहूंगा कि वे कृपया इस उड़ान के हमारे पहले यात्री को बोर्डिंग पास दें। धन्यवाद। मैं माननीय नागर विमानन राज्य मंत्री श्री जनरल वी के सिंह जी रिटायर्ड से निवेदन करना चाहूंगी कि वे हमारे समक्ष कुछ शब्द कहें। उत्तर प्रदेश के अति यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, यहाँ पर लखनऊ में बैठे हमारे पर्यटन मंत्री जयवीर सिंह जी, अनिल राजभर जी, रविंद्र जसवाल जी, हमारे चीफ सेक्रेटरी देवशंकर मिश्रा जी, दुर्गा शंकर मिश्रा जी, संजय प्रसाद जी, यहाँ पर इंडिगो के सीईओ पीटर एल्बर्ट जी, श्री आर के सिंह जी, हमारे मंत्रालय से हमारे सचिव राजीव बंसल जी और संयुक्त सचिव अंगबा चुवा आओ जी, सभी उत्तर प्रदेश के अधिकारीगण, सभी हमारे नागर विमानन मंत्रालय के अधिकारीगण, सभी इंडिगो के अधिकारीगण जो यहाँ पर मौजूद हैं, सभी यात्रीगण जो आज दोनों जगह पर मौजूद हैं, जहाँ वाराणसी और लखनऊ में जैसे फ्लाइट चलाई जा रही है, सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहूँगा इंडिगो को कि इस एक नई फ्लाइट के लिए जो लखनऊ को वाराणसी से मिलाती है, और इनको मिलाकर अगर हम इनका कुल योग लेंगे तो वाराणसी में तकरीबन 15 इंडिगो की उड़ान भरती हैं अलग अलग जगह के लिए, जिसमें आज की उड़ान शामिल है, और लखनऊ से 41 उड़ानें अलग अलग जगह पर जाती हैं। इसके अंदर भी आज की उड़ान जो कि ATR एयरक्राफ्ट की है, जो लखनऊ से वाराणसी जाएगी और वाराणसी से वापस लखनऊ आएगी, इससे दोनों महत्वपूर्ण जगह उत्तर प्रदेश की इनका बीच की जो यात्रा है वो सुगम होगी, हवाई यात्रा के अंदर लोगों को आसानी होगी, और जो लोग वाराणसी जाना चाहते हैं बाबा विश्वनाथ नगरी में, उनको जाने में आसानी होगी, और उसी प्रकार से जो लोग लखनऊ में राजधानी के अंदर आना चाहते हैं उनको भी आसानी होगी। इंडिगो ने कई जगह पर फ्लाइट चलाई है, और ख़ासकर उत्तर प्रदेश के अंदर जहाँ पर योगी जी के मार्गदर्शन में कई हवाई सुविधाएं जो कि दी जा रही हैं, चाहे उड़ान के लिए एयरपोर्ट हो, अंदर काफ़ी काम किया जा रहा है। मैं साथ साथ ये भी कहना चाहूँगा तो एक का हवाई अड्डा है बिल्कुल दिल्ली के नज़दीक, उसको भी इस्तेमाल करिए, वो वहाँ से भी फ्लाइट चलाइए, ताकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों को लखनऊ और प्रयागराज और वाराणसी जाने के अंदर आसानी मिले। मुझे पूरी आशा है कि इसके ऊपर इंडिगो पूरा काम करेगा। उन्हें बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद। धन्यवाद सर।
अब मैं उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी से निवेदन करना चाहूंगी कि वे कृपया कुछ शब्द कहें। लखनऊ वाराणसी के बीच में इंडिगो की इस वायु सेवा के प्रारंभ होने के अवसर पर आयोजित आज के इस कार्यक्रम में केंद्रीय नागर विमानन राज्य मंत्री जनरल डॉक्टर वीके सिंह जी, उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्रिमंडल के मेरे सहयोगी मंत्रीगण श्री जयवीर सिंह जी, अनिल राजभर जी, रविंद्र जायसवाल जी, डॉक्टर दयाशंकर मिश्रा दयालु जी, सभी माननीय विधायकगण, प्रदेश के मुख्य सचिव श्री दुर्गा शंकर मिश्र जी, पुलिस महानिदेशक श्री विजय कुमार जी, प्रमुख सचिव गृह श्री संजय प्रसाद जी, सीईओ इंडिगो मिस्टर पीटर एल्वर्स, स्पेशल डायरेक्टर इंडिगो श्री आरके सिंह जी, और आज के इस कार्यक्रम में विशेष रूप से उपस्थित मुख्यमंत्री के सलाहकार के रूप में कार्य कर रहे पूर्व गृह सचिव श्री अवनीश अवस्थी जी और उपस्थित भाइयों बहनों, मैं भारत सरकार को और इंडिगो के पूरे निदेशक मंडल को हृदय से धन्यवाद देता हूं कि देश की आबादी के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ को आज देश की आध्यात्मिक राजधानी कही जाने वाली वाराणसी के साथ इंडिगो की इस पहली फ्लाइट के माध्यम से जोड़ने का कार्य हुआ है। मैं इसके लिए उत्तर प्रदेश वासियों की ओर से हृदय से इंडिगो परिवार को धन्यवाद देता हूं। बहुत दिनों से हमारे माननीय जनप्रतिनिधियों की वाराणसी के उद्यमी और व्यापारियों की, वहां के विद्वत समाज की और काशी बाबा विश्वनाथ धाम में दर्शन करने के लिए इच्छुक श्रद्धालुजनों की मांग थी कि वाराणसी को लखनऊ से भी जोड़ दिया जाए, और वाराणसी ने पिछले 9 वर्ष के दौरान प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में विकास की जिन नई ऊंचाइयों को छुआ है, न केवल आध्यात्मिक और सांस्कृतिक क्षेत्र में बल्कि भौतिक विकास के क्षेत्र में भी जो नए प्रतिमान स्थापित किए हैं, उन्हें देखते हुए प्रदेश की राजधानी लखनऊ से वाराणसी का जुड़ना बहुत महत्वपूर्ण था। और वाराणसी ने पिछले, अभी मेरे पास जो डाटा आए हैं मैं देख रहा था कि वाराणसी में 2016-17 में एक वर्ष में 19 लाख पैसेंजर थे जो वाराणसी से आते थे या वाराणसी से जिन्होंने यात्रा की है, लेकिन 22-23 में यानी गत वर्ष उन्होंने यह संख्या बढ़कर के 25 लाख से अधिक हो गई है। यानी बताती है कि पोटेंशियल है, और इसमें भी जो सबसे अच्छी चीज है, उत्तर प्रदेश के अंदर पिछले 6 वर्ष के अंदर वायु सेवा को जिस तीव्र गति से विस्तार हुआ है,
मुझे याद है 2017 के पहले उत्तर प्रदेश के पूरी तरह क्रियाशील दो एयरपोर्ट थे, वाराणसी और लखनऊ। गोरखपुर और आगरा आंशिक रूप से क्रियाशील थे। प्रयागराज कुंभ के समय हम लोगों ने उसे प्रारंभ किया था और अब वर्तमान में अगर हम देखेंगे तो उत्तर प्रदेश के अंदर 9 एयरपोर्ट पूरी तरह क्रियाशील हैं। 12 एयरपोर्ट पे वर्तमान पे हम कार्य कर रहे हैं, जिसमें 2 इंटरनेशनल नए एयरपोर्ट हम निर्माण कर रहे हैं, जिनमें एक अयोध्या में अगले 3 महीने के अंदर अयोध्या का एयरपोर्ट हमारा तैयार हो जाएगा और इसके बाद सुरक्षा आदि की औपचारिकताओं को पूर्ण करते हुए नवंबर दिसंबर में हम इसे पूरी तरह क्रियाशील कर देंगे। दूसरा एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट भी राज्य सरकार बना रही है गौतम बुद्ध नगर के जेवर में, एशिया का अब तक का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा और यह भी हम पहला रनवे इस वर्ष के अंत तक बना करके तैयार कर देंगे, जिससे हम वायु सेवा वहां से प्रारंभ कर सके और कार्गो की सेवाओं को भी उत्तर प्रदेश को एक्सपोर्ट के एक हब के रूप में स्थापित करने में हमें मदद मिल सके। इस दृष्टि से हम इसे वहां विकसित करने जा रहे हैं। डोमेस्टिक एयरपोर्ट में कोई सोचता भी नहीं था कि इन क्षेत्रों में भी वायु सेवा कभी आएगी। आज बरेली वायु सेवा से जुड़ चुकी है, आगरा में वायु सेवा प्रारंभ हो चुकी है, प्रयागराज में वायु सेवा प्रारंभ हो चुकी है और आप आश्चर्य करेंगे कि उड़ान योजना ने प्रधानमंत्री जी की उस संकल्पना को कि हवाई चप्पल पहनने वाला भी हवाई जहाज की यात्रा कर सकता है यहां साकार हुआ है। कितनी तेजी के साथ इसमें विस्तार हुआ है। उत्तर प्रदेश के अंदर अगर इन आंकड़ों को आप देखेंगे, गोरखपुर में 16-17 में वर्ष में केवल 54,000 पैसेंजर यात्रा कर पा रहे थे और आज यह संख्या 7,00,000 से ज्यादा है, 7,18,000 अकेले गोरखपुर से जो एयर कनेक्टिविटी हुई है उसके माध्यम से यात्री आ जा रहे हैं। प्रयागराज में 45,000 से बढ़ करके 5,71,000 हुआ है। लखनऊ में 39,68,000 से बढ़ करके यह 52,50,000 से अधिक यह संख्या बढ़ी है। यानी ये चीजें दिखाती हैं कि उत्तर प्रदेश में पोटेंशियल है और इसी पोटेंशियल को ध्यान में रखकर के तेजी के साथ वायु सेवा का विस्तार किया जा रहा है। अब आजमगढ़ में भी वायु सेवा चलेगी, श्रावस्ती में एयरपोर्ट का निर्माण हम लोग युद्ध स्तर पर कर रहे हैं, सोनभद्र में कर रहे हैं, चित्रकूट में एयरपोर्ट का निर्माण हो रहा है, अलीगढ़ में, मुरादाबाद में, मेरठ में, सहारनपुर में, यानी ये वे जगह हैं जो अछूती सी रह गई थी। इन सब को हम वायु सेवा के साथ बहुत शीघ्र जोड़ने की कार्रवाई को आगे बढ़ा रहे हैं, जिसमें से एयरपोर्ट अथॉरिटी ने 5 एयरपोर्ट के लिए हमारे साथ MOU कर लिया है, जो हम लोगों ने राज्य सरकार की ओर से एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को पहले सौंप हम चुके हैं कि इनमें वो अपनी जो उनकी देख रेख में वहाँ वायु सेवा प्रारंभ हो, मेंटेनेंस आदि के बारे में जो भी हमारे MOU के अंतर्गत शर्तें उसके अनुसार राज्य सरकार उसमें अपना सहयोग करेगी। ये सुविधा आज की आवश्यकता है और उस आवश्यकता को आगे बढ़ाने के लिए राज्य सरकार ने भारत सरकार के साथ मिलकर के अनेक कदम उठाए हैं और मैं धन्यवाद दूंगा इंडिगो को कि 2005 में प्रारंभ हुई ये सेवा एक्टिव रूप से 2006 से प्रारंभ होती है और आज देश के अंदर अपनी बेहतरीन सेवा के लिए जानी जा रही है और तेजी के साथ इसमें जो विस्तार हो रहा है, लोगों की मांग है, डिमांड है और मुझे लगता है कि क्वालिटी सर्विस आज की आवश्यकता है। एक पैसेंजर के साथ अच्छा व्यवहार हो, वह जिस विश्वास के साथ यात्रा करने के लिए आता है उसको पूरी सुरक्षा के साथ साथ उस प्रकार का एक व्यवहार, सद्व्यवहार उसके साथ हो, समयबद्धता का ध्यान रखते हुए हम अपनी सर्विस को उपलब्ध कराते हैं तो पैसेंजर में इसका एक बहुत पॉजिटिव प्रभाव जाता है और आने वाले समय में सेक्टर में बहुत सारी संभावनाएं हैं। उन संभावनाओं में
हम सब जानते हैं कि आने वाले समय में लगभग 2000 नए एयरक्राफ्ट भारतीय बाजार में आने वाले हैं, जो वायु सेवा को और बेहतर करने में, लोगों की उड़ान को और उनकी महत्वाकांक्षा की उड़ान को एक नई दिशा देने में योगदान करेंगे। उस कंपटीशन के लिए सभी को तैयार होना होगा और आज का समय तो स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का है। इस प्रतिस्पर्धा में जो क्वालिटी देगा, जो समयबद्धता के अनुसार आगे बढ़ पाएगा, वह टिक पाएगा और यह आज की स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का लाभ इंडिगो ले रहा है, अपनी सेवाएं आम नागरिकों को उपलब्ध करा रहा है। यह हमारे लिए प्रसन्नता का विषय है। मैं इस अवसर पर इंडिगो परिवार को, उनके सीईओ, उनके स्पेशल डायरेक्टर और उनके अन्य पदाधिकारियों को हृदय से बधाई देता हूं, अपनी शुभकामनाएं देता हूं और विश्वास व्यक्त करता हूं कि आज जिस उड़ान को आप लखनऊ से वाराणसी के बीच प्रारंभ करने जा रहे हैं, अब ये सप्ताह में 3 दिन है, इसको प्रतिदिन करना और इसके टाइम शेड्यूल को ठीक कर देना, जिससे समय से कब लोगों की सुविधा हो सकती है आने और जाने के, उसको सही कर लेंगे तो ये सेवा बहुत सफलतम सेवाओं में से एक होगी। यद्यपि आपके यहाँ से कुछ चीज़ें ऐसी आ सकती हैं कि 300 किलोमीटर की इस दूरी में वायु सेवा, लेकिन इसकी आवश्यकता है, लोग इसको महसूस करते हैं। और अगर इसी का महत्व नहीं होता तो पहला पैसेंजर जिसको हमने टिकट दिया है अभी, वो रहने वाले गोरखपुर के, लेकिन वाराणसी जाना चाहते हैं, तो वाराणसी, इसलिए वाराणसी के महत्व को हम सबको समझना होगा। प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में वाराणसी ने, प्रदेश ने और देश ने एक नई प्रगति की है, प्रगति की एक नई उड़ान को आगे बढ़ाया है और ये अवसर है जब इस सदी में हम लोग भारत की उड़ान को वायु सेवा की तर्ज पर तेजी के साथ आगे बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। आज के इस अवसर पर जो यात्रीगण पहली उड़ान के साथ जा रहे हैं, जिसमें से हमारे मंत्रीगण और हमारे माननीय विधायकगण, वाराणसी से जुड़े हुए हमारे सभी विधायकगण इस यात्रा से जा रहे हैं और वहाँ से वापस भी आएंगे, क्योंकि उनको विधानसभा के सत्र में भाग लेना है। मैंने स्पेशल उनके लिए कहा है कि भाई वे लोग आज इस यात्रा में जाएं और उसी उड़ान से फिर वापस भी आ जाएं। तो मैं उन सभी जो श्रद्धालुजन हैं, जो यात्रीगण हैं, जो आज इस यात्रा से यात्रा करेंगे, उन सबको मैं हृदय से बधाई देता हूँ, उनकी सकुशल यात्रा की कामना करता हूँ और विश्वास करता हूँ कि यात्रा आपकी सफल हो और इस सफल यात्रा के साथ ही वाराणसी लखनऊ के बीच वायु सेवा को हम सफलता की नई ऊंचाई तक पहुंचाने में योगदान दे पाएंगे। इस विश्वास के साथ मैं एक बार फिर से इंडिगो परिवार को हृदय से धन्यवाद देता हूं, भारत सरकार के माननीय मंत्री जनरल डॉक्टर वीके सिंह जी को, केंद्रीय नागर विमानन मंत्री श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को, भारत सरकार के नागर विमानन के सभी अधिकारियों को भी हृदय से धन्यवाद देते हुए कि उन्होंने उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री जी के संकल्पों को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया है। मैं उन सबको हृदय से धन्यवाद देता हूं। जय हिंद। धन्यवाद सर। बहुप्रतीक्षित क्षण आ गया है जिसके लिए हम सभी
से निवेदन करना चाहूंगी कि वो धन्यवाद प्रस्ताव कहे। लखनऊ और वाराणसी के बीच यह उद्घाटन उड़ान के समारोह के अवसर पर मैं आप सभी गणमान्य व्यक्तियों को धन्यवाद देना चाहता हूं, जो आपने अपना बहुमूल्य समय निकालकर आज इस समारोह की शोभा बढ़ाई। उत्तर प्रदेश के सम्माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, उन्हें उनके उत्साहवर्धक शब्दों के लिए बहुत बहुत विशेष धन्यवाद। सभी गणमान्य व्यक्तियों को इस उद्घाटन समारोह में धन्यवाद देते हुए मैं उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री जी का विशेष आभार प्रकट करना चाहता हूं, क्योंकि उनके नेतृत्व में एविएशन टर्बाइन फ्यूल, जो एविएशन का तेल होता है, उसके टैक्स को 1% कम कर दिया गया, जो और उत्तर प्रदेश अग्रणी राज्य है, जिससे बाकी कई राज्य भी प्रोत्साहित हुए हैं। नए हवाई अड्डों को विकसित करने में भी उत्तर प्रदेश की अग्रणी भूमिका रही है। सर, इस प्रोत्साहन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूँ कि इंडिगो की तरफ से कि हम उत्तर प्रदेश में और एयर कनेक्टिविटी और हवाई एयर कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध हैं, और जब ऐसा मौका आएगा कि किसी और शहर को जोड़ने का, तो हम पीछे नहीं हटेंगे। मैं नागर उड्डयन राज्य मंत्री जनरल वीके सिंह जी को भी इस अवसर पर आने और शोभा बढ़ाने के लिए बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। माननीय सांसद श्रीमती संगीता यादव जी, उत्तर प्रदेश के माननीय पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री श्री जयवीर सिंह जी, अनिल राजभर जी, माननीय मंत्री आयुष डॉक्टर दयाशंकर मिश्र जी, संयुक्त सचिव जुबाओ, उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव श्री दुर्गा शंकर मिश्र जी, प्रमुख सचिव श्री संजय प्रसाद जी, इंडिगो के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर श्री पीटर एल्बर्ट्स तथा इंडिगो के वरिष्ठ उपाध्यक्ष श्री संजीव रामदास, मैं आप सभी को इस अवसर पर उपस्थित होने के लिए और शोभा बढ़ाने के लिए इंडिगो परिवार की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। जय हिंद।